हाय फ्रेंड, नीलटस डीसी सिरप आपके होने वाले सर्दी जुखाम, बंद नाक, खांसी, सूखी खांसी, नाक बहना आदि प्रॉब्लम से आराम पहुंचाता है। फ्रेंड्स, ये एलोपैथिक सिरप है जो आपको अपने नज़दीकी मेडिसिन शॉप एवं ऑनलाइन वेबसाइट से आप इसे मंगा सकते हैं। फ्रेंड्स, इसका प्राइस 66 रुपीज़ है। फ्रेंड, इसे डॉक्टर के परामर्श से यूज करें, किसी कहने पर इसका यूज बिल्कुल ना करें। फ्रेंड्स, ऐसे महत्वपूर्ण मेडिसिन संबंधी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।